गाइस देश में एक ऐसी ट्रेन है जिसमें आप लोग फ्री में सफर कर सकते हैं। इस ट्रेन में सफर के लिए कोई किराया नहीं लगता है। भारतीय रेलवे दुनिया का चौथा सबसे बड़ा रेल नेटवर्क है। गाइस इस ट्रेन को फ्री चलाने का मेन कारण यह है कि भाखड़ा डैम की जानकारी देने के उद्देश्य से चलाया जाता है, ताकि देश के आने वाले पीढ़ी जान सके कि देश का सबसे बड़ा भाखड़ा डैम कैसे बना था और इस डैम को बनाने में किन दिक्कतों का सामना करना पड़ा था। यह खास ट्रेन हिमाचल प्रदेश और पंजाब के बॉर्डर पर चलती है। इस ट्रेन का संचालन भाखड़ा व्यास मैनेजमेंट बोर्ड करता है। गाइस इतना ही नहीं, पहली बार इस ट्रेन को 1949 में चलाया गया था। पिछले 73 साल से यह ट्रेन चल रही है और इसके जरिए 25 गांव के 300 लोग रोजाना सफर करते हैं। गाइस इस ट्रेन का खास बात यह है कि इसके सभी कोच लकड़ी के बने हैं। गाइस कौन कौन लोग इस ट्रेन में सफर करके भाखड़ा डैम देखा है, कमेंट बॉक्स में बताइए।